जिनको घुटनों का दर्द बहुत सता रहा है, जिनको घुटनों में कट-कट की आवाजें आ रही हैं, जिनको कैल्शियम की कमी हो गई है, जो सीढ़ियां चढ़ते हैं तब भी बड़ी तकलीफ है, सीढ़ियां उतरते हैं तब भी बड़ी तकलीफ है, आलती-पालती मारकर जमीन पर नहीं बैठ सकते हैं और या फिर उनके घुटनों में हल्की फुल्की सूजन भी आनी शुरू हो गई है, या अकड़न जकड़न इतनी है कि कदम दर कदम चलना बहुत मुश्किल हो गया है। आज का वीडियो और आज का फॉर्मूला, आज का नुस्खा इसी के ऊपर आधारित है। और अच्छी बात ये है कि ये जो फॉर्मूला है ये अभी के अभी आपकी किचन में मौजूद है, राइट? तो कौन सा फार्मूला है, क्या करना है, अभी आपको दिखाते हैं। नमस्कार, मेरा नाम है डॉक्टर भूषण और आप देख रहे हैं डॉक्टर भूषण रिसर्च लैब। और अगर आप नए हैं इस चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस आपके साथ हमेशा मैं शेयर करता रहूं और आपको हमेशा उसका फायदा मिल सके, राइट? तो आज का नुस्खा घुटनों के दर्दों पर है। जिनको घुटनों की बड़ी तकलीफ रहती है तो उनको क्या करना चाहिए, क्या क्या इस्तेमाल करना चाहिए, सीधे फॉर्मूले के ऊपर आते हैं, राइट? चलिए शुरू करते हैं। ऑलराइट, तो पहली जो चीज आपको इसके अंदर इस्तेमाल करनी है वो है फुल मखाना। ठीक है, मखाना कैल्शियम, बेहद बढ़िया कैल्शियम होता है और तासीर भी इसकी ठंडी होती है, गर्म नहीं होती। ठीक है, और इसको आप चाहे रोस्ट करके खा लें, वैसे बात कर रहा हूँ, रोस्ट करके खा लें, इसमें रोस्ट करने की जरूरत नहीं है इस फॉर्मूले में, लेकिन ये बहुत जबरदस्त चीज है। पहली चीज फुल मखाना, फॉक्स नट हम इंग्लिश में इसको बोलते हैं। दूसरी चीज जो आपको इस्तेमाल करनी है वो है चने। ठीक है, भुने हुए चने, रोस्टेड चना आपको इसके अंदर इस्तेमाल करना है। ठीक है, ये भी कैल्शियम भी भरपूर मात्रा में पाया जाता है इसके अंदर। तीसरी जो चीज़ आपको इस्तेमाल करनी है वो है सौंठ। सौंठ जो है ड्राई जिंजर जो होता है, सूखी हुई अदरक। ठीक है, सौंठ जिसको हम बोलते हैं, ये आपने इस्तेमाल करनी है 20 ग्राम। ठीक है, ये नेचुरल पेन किलर है, नेचुरल पेन किलर, जबरदस्त चीज़ है, कमाल की चीज़ है ये, राइट? और तीसरी चीज़ जो आपको इसके अंदर इस्तेमाल करनी है वो है जीरा। जीरा आम जो किचन में आप इस्तेमाल करते हैं, ये वही जीरा है। आपने ये डाइजेशन में बड़ा अच्छा काम करता है, जिनको एसिडिटी बनती है ये उसमें भी बेहतरीन काम करता है, कॉन्स्टिपेशन में भी काम करता है। जिनको तकलीफें हो ना दर्दों की, उनका पेट साफ रहना भी बहुत जरूरी होता है। ठीक है, इसलिए इसका इसके अंदर इस्तेमाल किया गया है। इसके अंदर अजवाइन भी हमने ली है। अजवाइन इतनी बेहतरीन चीज़ है आपके डाइजेशन के लिए। इवन पेन्स, छोटी मोटी पेन्स को तो ये गायब भी कर देती है, एसिडिटी नहीं होने देती, गैस नहीं बनने देती। ये दोनों चीज़ें गैस नहीं बनने देती। गैस पेट में ज़्यादा रहेगी, घुटनों में दर्द आएगा ही आएगा, चाहे आप कुछ कर लीजिए। ठीक है, तो ये पांचवी चीज़। छठी चीज़ जो आपको इसके अंदर इस्तेमाल करनी है वो है बादाम। बादाम जो है वो छोटा लेना है, कश्मीरी बादाम लेना है, पिशौरी बादाम लेना है, राइट? तो ये इसकी पहचान यही है, जिसका पेट मोटा और साइज छोटा होता है, ये वाला बादाम आपने लेना है। अमेरिकन बादाम नहीं लेना है, राइट? ये 6 चीजें हैं, दैट्स इट। ठीक है, अब इसका कितना कितना लेना है वो बताता हूं, उसके बाद इस नुस्खे को बनाना सिखाऊंगा और उसके बाद कितना कितना डोज में लेना है वो बताऊंगा। लंबा वीडियो नहीं करूंगा, फटाक से फॉर्मूले के ऊपर आता हूं। पहली चीज, ये कैल्शियम से भरपूर मखाना। मखाना लेना है 50 ग्राम, आपको रोस्टेड चना लेना है 50 ग्राम, आपको सौंठ लेनी है 20 ग्राम, 1 चम्मच छोटा 1 टीस्पून जो है वो आपने लेना है जीरा, और 1/4 टीस्पून, 1/4 चम्मच टीस्पून जो है छोटा, ये आपने लेना है अजवाइन का, और 8 से 10 बादाम, दैट्स इट। ठीक है, और ये सारी चीजों को आपने मिक्सी के अंदर अच्छी तरह से पीस लेना है, इसका पाउडर बना लेना है, राइट? और वो कैसा लगेगा वो भी मैं आपको बताता हूं। हाँ, आपको एक चीज बता देता हूं, अगर आपको डेली पेन किलर खाना पड़ रहा है, डेली पेन किलर खाना पड़ रहा हो, तो मेरी आपको रिक्वेस्ट है कि आप इसके अंदर पेन किलर का इस्तेमाल ना करते हुए बेटल ऑयल, बेली ड्रॉप और बेटल बाम, इनका इस्तेमाल जरूर कीजिए। पेन किलर ना खाइए। पेन किलर ज्यादा खाएंगे ना, लिवर और किडनी खराब कर देगा। इसके अंदर 2 चीजें मिलती हैं इस बॉक्स के अंदर आपको, ये देखिए आप, ये एक तो आपको मिल गया बेली ड्रॉप। ठीक है, मैं थोड़ा सा इसको आगे करता हूं और आपको चीज दिखाता हूं कि अगर पेन किलर का इस्तेमाल कर रहे हो तो मत करो, ये पहले दिन से असर शुरू करेगा। ये है बेटल बाम, ये है बेटल ऑयल और ये है बेली ड्रॉप। ठीक है, ये सुबह लगानी होती है ताकि नसें खुल जाएं, गर्माहट आ जाए। ठीक है, और असर पहले दिन से शुरू हो जाए। ये बेटल ऑयल, ये शुद्ध तिल के तेल में बना हुआ है और रात को इस्तेमाल करना है। ये अकड़न जकड़न को खत्म कर देता है, ये बहुत जबरदस्त चीज है, ये पेन किलिंग का काम करता है। ये बेली ड्रॉप नाभि में डालने वाला तेल है। जिनको नाभि में डालने से जिनकी ग्रीस कम होती है, साइनोवियल फ्लूइड कम होता है, ये उसको मेंटेन करने में आपकी मदद करता है, उसको बनाने में आपकी मदद करता है, राइट? तो ये 3 चीजें इस्तेमाल आप कर सकते हैं अगर आपको
बहुत ज़्यादा तकलीफ है, डेली पेन किलर खाना पड़ रहा है और सीढ़ियाँ चढ़ने उतरने में, आलती पालती मारकर बैठने में तकलीफ है, तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। पहले दिन से रिजल्ट आना शुरू हो जाता है, राइट। तो चलिए अब मैं आपको बना के दिखाता हूँ। राइट, तो ये बन गया है वो पाउडर मिक्स जो हमने चीज़ें की हैं, जड़ी बूटी जो अपने मैंने फार्मूले में दिखाया था। तो ये आपको क्या करना है, इसका इतना आप समझिए, ये आम चावल खाने वाला चम्मच है। मैं टीस्पून टेबल स्पून में बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। ये मैंने आम चावल खाने वाला चम्मच लिया है, ठीक है। और आपने इतना लेना है, ये 1/4 चम्मच से ज़्यादा है और आधे चम्मच से कम, इतनी क्वांटिटी आप ले लीजिए, ठीक है। सुबह और शाम 2 टाइम लीजिए। चाहे तो आप दूध के साथ ले लें, दूध की समस्या हो यानी कोई नहीं पी सकता या दूध की कोई प्रॉब्लम है तो आप गुनगुने पानी के साथ भी ले सकते हैं या फिर गुनगुने दूध के साथ, ठीक है। ये सुबह और शाम आप लीजिए, कमाल देखिएगा फिर आप, ठीक है। 2 से 3 हफ्ते में आप खुद अपने कमेंट्स में बताएंगे और असर इसका समझ लेना दूसरे तीसरे दिन से असर होना शुरू हो जाता है, आपको पता पड़ जाएगा, ठीक है। बहुत सारे लोग ना इसके अंदर बोलेंगे कि हम एक चीज़ उसमें डाल सकते हैं या नहीं डाल सकते हैं, वो है हल्दी, ठीक है। अगर आप हल्दी डालना चाहें तो डाल सकते हैं, लेकिन आप क्या कीजिएगा, फॉर्मूले में हल्दी ना डालिएगा। इस तरीके से ये जितना आपने लिया, जितना मैंने अभी आपको बताया, इसके अंदर 2 पिंच हल्दी डाल लेना, ठीक है। अगर सूजन है तो, सूजन नहीं है तो हल्दी नहीं डालनी है, राइट। ये इस तरीके से आप इसका इस्तेमाल कीजिए। मुझे पूरा विश्वास है कि आपने इसको अच्छी तरह से देख लिया होगा, इस नुस्खे को बनाना सीख लिया होगा। फिर भी घुटनों के दर्दों से रिलेटेड कोई भी सवाल हो तो आपने नीचे जो नंबर फ्लैश हो रहा है, इस पर आप कॉल करके अपनी समस्या का समाधान पा सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए, धन्यवाद, शुक्रिया।